वेलकम टू एसएससी लैब। एसएससी लैब पर आप सभी का स्वागत है। आरआरबी एनटीपीसी का फॉर्म कैसे भरा जाता है, मैंने एक एक स्टेप फीस तक कैसे भरी जाती है वो भी मैंने आपको पूरा डिटेल वीडियो बना के बताया है। और आप सब ने उस वीडियो को देखा और उस वीडियो आपको इतना पसंद आया। मैं फिर से ये बात रिपीट इसलिए करना चाहती हूँ क्योंकि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लगाऊंगी लिंक। अगर आपका फॉर्म छूट गया है तो उस वीडियो को देख के ही भरना। वहां पे मैंने 2-3 इंपॉर्टेंट चीजें बताई हैं, सारी की सारी बातों को फॉलो करना ताकि आपका फॉर्म रिजेक्ट ना हो। ठीक है, चलिए अब ये भी छोटा सा वीडियो लूंगी 5 मिनट का, लेकिन आपको ये पूरा क्लियर हो जाएगा। बहुत से पुराने स्टूडेंट्स हैं जो दोबारा तिबारा देते हैं एग्जाम, उनको याद होता है, पर नए वालों को नहीं पता होता CBT 1, CBT 2, टाइपिंग, मेडिकल ये सब क्या है। और मेडिकल टेस्ट का तो फंडा ही नहीं समझ में आता है ना। तो यहाँ पे मैं छोटे से वीडियो में पूरी इंफॉर्मेशन आपको दे दूंगी। ठीक, चलिए सबसे पहले देखते हैं CBT 1 क्या है। एकदम सिंपल शब्दों में CBT 1 मतलब पहला पेपर, जैसे प्री का पेपर आप समझ लो। इसमें क्या होता है, आपके 3 चीजें आती हैं एग्जाम में, इंग्लिश नहीं आती। ठीक है, यहाँ पे आपके में मैथमेटिक्स आती है, रीजनिंग आती है और जनरल अवेयरनेस आती है। अगर हम बात करें स्टेज 1 को, जिसको हम CBT 1 बोलते हैं, मैथमेटिक्स 30 नंबर की है, रीजनिंग 30 नंबर की है और आपका GS हो जाता है 40 नंबर का। 40, 30, 70, 30, 100 यानी कि टोटल 100 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। 100 क्वेश्चंस होते हैं और मार्क्स भी 100 होते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि एक क्वेश्चन आपका 1 नंबर का है। मतलब अगर आपने क्वेश्चन सही किया तो आपको +1 मिलेगा, लेकिन अगर गलत किया तो क्या नेगेटिव मार्क्स होंगे, कटेंगे? हाँ बिल्कुल कटेंगे, नेगेटिव मार्किंग होती है इसमें। सही आंसर करने पे +1 मिलता है और गलत आंसर करने पे 1/3 यानी कि 0.33 नंबर आपके कट जाते हैं। तो स्टेज 1 में भी नेगेटिव मार्किंग होती है और स्टेज 2 में भी नेगेटिव मार्किंग होती है। पहले बताओ स्टेज 1 का फंडा समझ में आया? आप सबसे पहले स्टेज 1 का एग्जाम देने जाते हो, पूरी लिस्ट निकलती है आपके सामने। उस लिस्ट को आप देखते हो, उसमें अगर आपका नाम होता है मतलब आप CBT 2 के लिए क्वालिफाइड हो। अब CBT 2 भी देना जरूरी है जॉब निकालने के लिए। CBT 1 क्लियर हुआ अच्छे से? ठीक है, तो अगर आपका कट ऑफ क्लियर है तो आप आ जाते हो CBT 2 में, यानी कि जो हमारा स्टेज 2 है। स्टेज 2 को हम CBT 2 कहते हैं। इसमें भी 3 ही सब्जेक्ट्स होते हैं, इंग्लिश इसमें भी नहीं आती है। आपके सब्जेक्ट में वही सेम चीजें हैं, मैथमेटिक्स, रीजनिंग और जनरल अवेयरनेस। तो डिफरेंस क्या है? डिफरेंस क्वेश्चंस का है। वहां पे मैथ्स और रीजनिंग 30-30 पूछी जाती थी, यहाँ पे आपकी 35 क्वेश्चन क्वांट्स के हैं, 35 क्वेश्चन रीजनिंग के हैं और 50 क्वेश्चन GS के हो गए, है ना। वहां पे टोटल 100 क्वेश्चन होते थे, यहाँ पे टोटल आपके 120 क्वेश्चन हो गए। 120 क्वेश्चन है और मार्क्स भी 120 है, यानी कि यहाँ पे भी वही सेम चीज है। एक क्वेश्चन सही करने पे +1 और अगर सवाल आपका गलत होता है तो 0.33 नंबर आपके कटेंगे। सही करोगे तो +1 हो जाएगा, गलत करोगे तो 0.33 नंबर आपके कट जाएंगे। ठीक, तो ये हो गया CBT 1 और CBT 2। अब टाइपिंग टेस्ट का मतलब क्या है ये भी समझिएगा। CBT 1 और CBT 2 अगर आप क्वालिफाई कर लेते हो, आपका नंबर आ गया, लिस्ट में नाम है, तो आपको टाइपिंग के लिए बुलाया जाता है। अच्छा, टाइपिंग में कितने बच्चे बुलाए जाते हैं? जितनी टोटल वैकेंसी होती है, जैसे वैकेंसी 8000 है तो टोटल कितने बच्चे बुलाए जाएंगे? 8000 का 8 गुना, यानी कि 64,000 बच्चे लगभग बुलाए जाएंगे टाइपिंग के लिए। क्लियरली यहाँ पे लिखा गया है 8 times द नंबर ऑफ वैकेंसी विल बी कॉल्ड फॉर टाइपिंग टेस्ट। तो टाइपिंग टेस्ट में 64, जैसे 8000 वैकेंसी है, 8000 का 8 गुना 64,000, तो 64,000 बच्चे कुल बुलाए जाएंगे आपके कि आइए और टाइपिंग टेस्ट दीजिए। टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाइंग होता है। टाइपिंग टेस्ट में मेरिट नहीं होती है कि जिसने ज्यादा नंबर लाया टाइपिंग टेस्ट में उसका सिलेक्शन होगा, नहीं। ये क्वालिफाइंग होता है और क्वालिफाई करने के लिए एक क्राइटेरिया सेट कर दिया गया है। क्राइटेरिया क्या है कि अगर आप टाइप कर रहे हो 30 वर्ड्स पर मिनट की आपकी स्पीड होनी चाहिए इंग्लिश में, ठीक है, या तो 25 वर्ड्स पर मिनट की हिंदी में आपकी स्पीड होनी चाहिए। अगर आप इंग्लिश टाइपिंग सेलेक्ट करते हो तो 30 वर्ड्स आपको टाइप करने हैं 1 मिनट में, और अगर आप इंग्लिश टाइपिंग सेलेक्ट करते हो तो 30 वर्ड्स, और अगर हिंदी टाइपिंग आप सेलेक्ट कर रहे हो तो आपको 25 शब्द टाइप करने हैं 1 मिनट में। और अगर आपने इतना कर लिया तो फिर आप क्वालिफाई हो जाओगे, नहीं किया तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे, मेरिट नहीं बनती है टाइपिंग की। ठीक है, तो सॉर्टेड है। पहला
आपका 100 नंबर का हो गया, यानी कि CBT 1 3 सब्जेक्ट्स पूछे जाते हैं, CBT 2 120 का हो गया। फिर टाइपिंग टेस्ट के लिए कितने लोगों को बुलाया जाता है, जितनी वैकेंसी है उसका 8 गुना, जैसे 8000 वैकेंसी है तो 64,000 लोगों को बुलाया जाएगा टाइपिंग के लिए। टाइपिंग आपका मेरिट बेस नहीं होता है, टाइपिंग आपका क्वालिफाइंग होता है नेचर में, यानी कि ये क्वालिफाइंग क्राइटेरिया सेट कर दिया गया है, आपने क्वालिफाई कर लिया तो आप मेडिकल टेस्ट के लिए भेजे जाओगे, क्वालिफाई नहीं किया तो यहीं से आप हट जाओगे, डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। ठीक, ये तो अभी 3 स्टेप हो गए, टोटल 4 स्टेप होते हैं। अब चौथा और सबसे ज्यादा कंफ्यूजिंग स्टेप होता है मेडिकल टेस्ट। बहुत कंफ्यूजिंग होता है ये चौथा जो मेडिकल स्टेप आपका होता है, मेडिकल टेस्ट। मेडिकल टेस्ट में इन्होंने ना 4 कैटेगरीज बना रखी हैं, और ये मेडिकल टेस्ट के ऊपर एक सेपरेट वीडियो लिया है, इसी SSC यूट्यूब चैनल पे अमन सर ने मेडिकल टेस्ट के ऊपर एक सेपरेट वीडियो लिया है। इस मेडिकल टेस्ट के वीडियो की जो लिंक है, छोटा सा वीडियो है 10 मिनट का, वो भी मैं इस डिस्क्रिप्शन में डाल दे रही हूं, ताकि आप मेडिकल टेस्ट के बारे में भी पूरी जानकारी ले लो। ठीक है, छोटे छोटे वीडियोस हैं, सुनते रहो ताकि गलती मत करो। यहां तक क्लियर हो गया है CBT 1 में क्या होता है, 2 में क्या होता है, टाइपिंग टेस्ट में क्या होता है। मेडिकल टेस्ट को भी ध्यान से देखिएगा, 4 कैटेगरीज में बांटा गया है। इसकी लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में डलवा दे रही हूँ वीडियो के साथ ही साथ। मैंने फॉर्म भरवाया है आपको, उस फॉर्म वाले वीडियो की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डलवा दे रही हूं, ताकि आपको जितना फायदा हो सके वीडियो से फायदा उठाइए, गलती मत करिए। ठीक है, बहुत बढ़िया वैकेंसी आई है, फायदा उठाइए। SSC लैब आपके साथ खड़ा है, और हर छोटे वीडियो, बड़े वीडियो, पढ़ाई वाले वीडियो, हर वीडियो में आपके साथ है। अब मैं आपको बता दे रही हूँ शेड्यूल, क्योंकि मुझे पता है बहुत से नए स्टूडेंट्स होंगे, तो क्या शेड्यूल आपको फॉलो करना है ये भी लिख लीजिएगा। तो आपके पास जो शेड्यूल आपको फॉलो करना है वो ये है। सबसे पहले आपके पास होना चाहिए, लिख लीजिएगा सभी लोग, YouTube पे हम फ्री में तैयारी करा रहे हैं। आपकी जो रेलवे की का क्लासेस हैं वो कितने बजे होती हैं, सुबह सुबह 9 बजे। सुबह सुबह 9 बजे आपकी होती है किसकी क्लास, कॉन्ट्स की क्लास। फिर 10 बजे आपकी किसकी क्लास होती है, 10 बजे आपकी होती है GS की क्लास। फिर 11 बजे किसकी क्लास होती है, 11 बजे आपकी होती है रीजनिंग की क्लास। ठीक है, तो SSC लैब पर जरूर जुड़ें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और ये हमारा YouTube पे शेड्यूल चल रहा है आपका रेलवे की प्रिपरेशन का, ये YouTube के टाइमिंग्स हैं, इसी टाइम पे आइए और सारे के सारे सेशंस को देखिए। अगर आपसे 2-3 सेशंस छूट भी गए हैं तो उनको भी देख लीजिए, क्योंकि हम बहुत बढ़िया तैयारी करा रहे हैं यहाँ पे। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और खूब शेयर करिए, ताकि जो भी तैयारी कर रहा है रेलवे की वहां तक ये वीडियो पहुंचे। थैंक यू सो मच एवरीवन।